बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दीन फितरत चैनल में खुश आमदीद। अगर कोई जानवर बर्स वाला है, यानी जिस किसी जानवर के चेहरे पर सफ़ेद दाग हों, तो उस जानवर की कुर्बानी का क्या हुक्म है? फुक़हाए कराम ने लिखा है कि कुर्बानी के जानवर में ज़रूरी है कि वो उन तमाम उयूब से पाक हो जो उयूब फाहिशा के तहत दाखिल हों, यानी जिससे जानवर का हुस्न कामिल तरीके से फोत हो जाए। सूरत मसऊला में, यानी जो सूरत बयान की गई है सवाल में, उस सूरत में अगर दाग इस कदर बड़ा हो कि जिससे जानवर का हुस्न मुकम्मल फोत हो जाता हो, तो फिर तो कुर्बानी नाजायज़ है। लेकिन अगर मज़कूरा ऐब इस कैफियत वाला ना हो, तो फिर मज़कूरा जानवर की कुर्बानी बिला कराहत जायज़ और सही है। बहुत शुक्रिया। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।